जी जंत्र सबता कैहा दीन दयाया नाथ को तो नाथ जिस राखे ते सो कोई न मारे सो मुआ जिस मन हो बिसारे तिस तज और कहाँ को जाए सबसे रोए को निरंजन ਗਾਲੇ ਜੀ ਕੀ ਜੋਗਤ ਜਾਣ ਕੈ ਸੰਬਾਤ ਅੰਦਰ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਸਾਥ ਗੁਣ ਨਿਧਾਨ ਬੇਅੰਧਿਆਪਾ ਨਾਨਕ ਦਾ ਸਦਾ ਬਿਲਾਹ ਨਾਨਕ ਦਾ ਸਦਾ ਜੀ ਜੰਤ ਸਭ ਤਾ ਕਹਿ ਹਾ ਦੀਨ ਦੇ ਆਲਿਆ ਨਾ ਦੇਖਣਾ ਜਿਸ ਰਾਖੈ ਤਿਸ ਕੋਈ ਨ ਮਾਰੇ ਸੋ ਮਾ ਜਿਸ ਮਨੋ ਬਿਸਾਰੇ ਤਿਸ ਤਜ ਅਵਰ ਕਾ ਪੂਜਾਏ ਸਭ ਸ੍ਰੇ ਕੋ निरंजन राय जी के जगत जाकै सब नाथ अंतर बाहर जानो साथ मूलधार बेअंत अपार नानकदास सदा बल निधान नि सदा वाह गुरु जी का खालसा वाह गुरु जी की फतेह गुरबाणी कीर्तन कथा की, की श्रृंखला में आपका स्वागत है हरि जस गायन करते हरि नाम गुण गायन करते गुरु जी करते हैं जी जन्त्र सप्ताह के हाथ दीन दयाल नाथ को नाथ सबकी जो डोर है ना तो वो प्रभु के हाथ में जैसे कठपुतियों नचाने वाला कठपुतलियों को नचाता है ना तो सबका जो नियंत्रण है वो परमात्मा के पास है क्योंकि वही कर्ता पुरुष हैं और वो दीन बंधु है जिनका कोई नहीं है ना जो अनाथ हैं उनका वही मालिक है और जिसकी प्रभु रक्षा करते हैं ना फिर उसे कोई नहीं मारता और जिसको अपने मन से ही बुला दिया तो वो तो वैसे ही मर गया ना सो हुआ जिसमानों बिसार बिसारे वो तो एक ऐसा ही जड़ की समान ही घूम रहा है क्योंकि प्रभु तो याद है ही नहीं जिसने सृजना की है किस जबर कहाँ को जाए और ये प्रभु को त्याग कर और को जाएगा कहाँ पर कहीं नहीं जा सकते सबसे एक निरंजन राय सारी कायनात का जो की जो डोर है ना वो तो प्रभु के हाथ में एक अमकार प्रभु के हाथ में जी की जुगत जा के सब हाथ हमारे अंदर जो भी विचार हैं वो भी प्रभु द्वारा संचालित हैं सारी जुगत हैं जो जी की हमारे अंदर जो भी क्षमता है वो प्रभु के ही हाथ है अंतर बाहर जानो साथ हमारे भीतर हमारे बाहर सभी जगह प्रभु ही प्रभु हैं गुण निदान बेअंत अपार नानक दास सदा बलिहार जो प्रभु के गुण हैं क्योंकि सभी के जितने भी गुण हैं वो सब प्रभु के ही गुण हैं बेअंत अपार और हम अपनी सूक्ष्म बुद्धि से क्या सारांश लेंगे नानक दास सदा बलिहार तो ऐसे प्रभु को सद बलिहार जाएँ जो हमारा पालनहार है जो हमारा सृजनहार है तो ऐसा गुरु जी उपदेश करते हैं इसी के साथ दास को आगे बख्शें कोई गलतियों पर दास क्षमा का प्रार्थी है अरदास करें के कि कीर्तन कथा की श्रृंखला आगे भी इसी तरह से चलती रहे वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह